क्या होगा अगर आप एक जिंदा मछली को निगल जाओ? चलो बताता हूँ, लेकिन उससे पहले कभी मछली देखे हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करो। तो देखो, जब आप जिंदा मछली को निगलते हो तो वह आपके गले में हिलती रहती है, जिससे उसे नीचे जाने में मुश्किल होती है। और अगर मछली में तेज कांटे हैं तो वो आपके गले को खरोंच भी सकते हैं। लेकिन अगर आप इसे निगलने में सफल हो जाते हैं तो मछली आपके पेट में पहुंच जाएगी, जहां वह ज्यादा समय तक जीवित नहीं रह सकती, क्योंकि आपका पेट का अम्ल बहुत मजबूत होता है जो मछली को जल्दी से पचा कर तोड़ देगा। हालांकि जिंदा मछलियां टैप वर्म्स यानी आंतों के कीड़े भी लेकर आ सकती हैं, जो पेट के अम्ल से बचकर आपके पाचन तंत्र को संक्रमित कर सकते हैं।